everyone. I welcome you all on the TNPS online class. So, this is our English class and today I am going to teach you present continuous tense. Now, before we have heard about simple present tense. Now, everybody is aware of the present tense, that the thing which is going on correctly or on a daily basis or on the habit or something, that is known as simple present tense. Now today I am going to tell you the continuous tense. Continuous means मैंने आपको कल पढ़ाया था simple present tense और आज मैं आपको पढ़ा रही हूँ present tense. So today I am teaching you what continuous tense. Now continuous something means which is going on. जो चीजें अभी भी चल रही है, जैसे कि कल chapter चल रहा था 11th और आज 12th chapter चल रहा है, तो simple present tense का ही chapter चल रहा है. Meaning that the thing which is going on and is going on. So present में we talk about is and are, okay? So the thing which is going on, जो अभी चल रही है, chapter one chapter is going on, तो it is present simple continuous tense chapter is going on. So I think इस example से कुछ आपको clear हो गया होगा, okay? So continuous में हम बात करेंगे ing की और present में बात करेंगे is और am की. So here we have to use helping verb. आपको helping verb use करना है with ing. Only this is the formula of present continuous tense. Now, it should be known to you that simple present tense ke saath hame kya use karna hai? Singular subject. Now, we are going to talk about singular subject. Singular subject mein aapke aate hain names and your pronouns. Like, kya? He, she, it. All these are your singular subject. तो जब भी ये सीनियर सब्जेक्ट आएंगे, with that you have to use what? You have to use with it is. आपको इसके साथ is use करना है, that is your helping verb. ठीक है? और in the simple present tense chapter में मैंने आपको बताया था, जब भी आपका सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो हमें वर्ब यूज करना है प्लूरल, उसका ऑपोजिट. बट हियर आई एम टेलिंग यू समथिंग डिफरेंट. आई एम टेलिंग यू, अगर आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है तो आपको हेल्पिंग वर्ब क्या यूज करना है? सिंगुलर यूज करना है. लेकिन अगर आपका प्लूरल सब्जेक्ट है, इफ यू आर हैविंग अ प्लूरल सब्जेक्ट, देन वी हैव टू यूज द हेल्पिंग वर्ब प्लूरल. ओके, क्लियर? यहाँ पे आप आर का यूज करोगे, जैसे कि मैंने बोल दिया दे, we, you, us. ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या लगा दोगे? यहाँ पे लगा देंगे आर. तो जब बेसिक थिंग इज व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द सिंगुलर सब्जेक्ट, तो हेल्पिंग वर्ब आई एम टॉकिंग अबाउट विल बी इज. और जब आप प्लूरल सब्जेक्ट की बात करोगे, द हेल्पिंग वर्ब विल बी आर. इफ आई से कि शी इज सिंगिंग, तो इट मीन वो गा रही है, इट मीन कि द एक्शन वॉज गोइंग ऑन. लेकिन प्रेजेंट की बात कर रहे हैं तो वो अभी तक गा रही है. ठीक है, इन कंटिन्यूअस वी हैव टू शो कि समथिंग विच वॉज बीन गोइंग ऑन, वो अभी भी चल रहा है. आई वॉज टीचिंग एंड आई एम टीचिंग. ठीक है, आई एम टीचिंग, तो इट इज मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ. तो दिस विल बी योर कंटिन्यूअस टेंस. आई एम टीचिंग, तो मैं अभी क्या कर रही हूँ? I am teaching. तो ये मैंने कैसे जाना कि this is simple, this continuous tense, because ing is there. जब भी सेंटेंस में ing लगा रहेगा, it is a continuous tense. मैंने ये नहीं कहा कि अगर ing लगा है तो वो present continuous हो गया, but I am saying कि अगर जहां भी ing लगा है, it will be your continuous tense. ठीक है, और ये आप कैसे देखोगे कि it is present और past? Present I am लगा है, it means something which is going on currently. जो चीजें अभी हो रही है तो वो क्या बन गया? आपका present continuous tense. और यही तो आपका फॉर्मूला था कि helping verb plus ing. तो helping verb यहाँ पे क्या हो गया? आपका am हो गया और continuous आपका ing हो गया. okay? So if I say on the basis of singular term, अगर आपको और भी चीजें जाननी है is are की basis पे, तो you can understand from here. I think अभी आपको थोड़ा सा confusion होगा. Like if I say कि he bathing, तो bathing means he is taking a bath, वो अभी भी नहा रहा है. तो इफ ही इज बाथिंग, तो इट मीन इट इज अ कंटिन्यूअस टेंस. अब इसको प्रेजेंट में लगाना है तो वी हैव टू सी द सब्जेक्ट. सब्जेक्ट इज वन, ही मींस एक पर्सन है, एक बॉय है, तो इट मीन ही इज. तो क्या हो गया? इज लग गया, हेल्पिंग वर्ब इज हो गया, आईएनजी आ गया, इट मीन दैट इज योर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस. इफ आई से दे आर बाथिंग, ठीक है, तो यहाँ पे दे लगा है, इट इज अ प्लूरल सब्जेक्ट, तो प्लूरल के साथ वी हैव टू यूज आर. तो प्लूरल के साथ वी हैव यूज्ड हियर आर, तो दैट विल बी योर व्हाट? सिंपल प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस. ओके,
सो आई थिंक दिट इज क्लियर, इट इज नथिंग मोर टफ, इतना टफ नहीं है आपके लिए. सिर्फ आपको देखना है इज और आम आपको सिंगुलर के साथ यूज करना है कि प्लूरल के साथ यूज करना है. विद दैट यू हैव टू पुट आईएनजी. जैसे आपने आईएनजी लगा दिया वो सेंटेंस ऑटोमेटिकली इट विल बी योर कंटिन्यूअस एंड यू जस्ट हैव टू सी द हेल्पिंग वर्ब कि हेल्पिंग वर्ब इज आएगा कि आ रहेगा. जैसे इट विल बी सॉर्टेड आउट इट विल बी योर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस. थैंक यू.